सारा ओडिशा रे कफ सिरप रो निशा कोलकाता बलांगीर और भाया कटक दे लंबी निशा कारबार बढ़ुची अपराध और बढ़ी चली अपराधी निशाखोर को दुरात्म्य। कोलकातार एक कंपानी एही कफ सिरप प्रथम कटक पठाउतला तापरे कटक रु बलांगीर सह राज्यर विभिन्न जिला को एही कफ सिरप सप्लाई हेउतला तापरे छोट छोट डीलर को द्वारा विभिन्न मार्केट रे पहुंचा जाउतला। आपण देखुछनी केउ भली भाबे एही कफ सिरप बंटनर गोटे मैप रही रोड मैप प्रथमे कोलकाता रु कटक आसुतला भाया कटक दे बलांगीर जाउतला बलांगीर एही कफ सिरप सारा ओडिशा को डिस्ट्रीब्यूट होउतला। तेबे एही निशाखोर को विरोध रे एबे पुलिस तेजी बलांगीर एसपी को द्वारा एक टीम गठन करा जाय अंतरराज्य रैकेट को ठाव करने सह मुख्य किंग पिन को गिरफ्त करा जायछि। 40 लाख रु अधिक टंकार कफ सिरप जबत करिछि पुलिस। ता सहित एहार लिंक रे थिबा कोलकाता ड्रग्स कंपनी रो अकाउंट रे थिबा 2 कोटी टंका फ्रीज करा जायछि। बलांगीर सह कटक बरगढ़ और झांसी रु 37 जन को एही घटना रे गिरफ्त करा जायछि। तदंत जोरदार करा जायथिबा बेले आगुको आहुरी गिरफ्तारी बढ़ियो बोली कहा जायछि। काली जो केस होता ता भितर इमिजिएटली 8 लोगों को ऑन द स्पॉट एप्रिहेंड करा गला। तापरे जो तांकु लीडिंग टू तांकर जो डिस्पोजिशन अच्छी ता भितर से माने अन्य लोगों का ना कहले जो ये कफ सिरप व्यापार रे इन्वॉल्व अछंती। एबे जाए टोटल 37 लोगों को हमें अरेस्ट करिछु जे मानक ऊपर आगरो भी कफ सिरप रो केस गुड़ाक अच्छी और समस्ते जानू कि ये लोग कफ सिरप व्यापार रे इन्वॉल्व अछंती। सारा ओडिशा रे कफ सिरप रो निशा चली बलांगीर 40 लाख टंकार कफ सिरप जबत होईची। एई कफ सिरप कोलकाता रे डील होतला कोलकाता रु कटक आसुतला भाया कटक ते या बलांगीर को सप्लाई होतला बलांगीर को सारा ओडिशा रे थिबा एई कफ सिरप रो डीलर मान को पाखु को सप्लाई होतला। तबे जो नेटवर्क अछि एमानकर से नेटवर्क को धरिछि पुलिस और यार किंगपिन को मध्य पुलिस धरिछि। अधिक आलोचना पई आम बलांगीर प्रतिनिधि जोशना आम सह जोड़ी होचंदी। जोशना पुलिस केमिति धरिला और केते दिन धरी इन्वेस्टिगेशन चलीथला मामला रे किंगपिन को धरिबा पई और केमिति धरला? देखो तो मौसुमी बलांगीर धीरे धीरे जितेबाला अपराध बढ़ी बढ़ी चलती से समय मुख्यतः अपराधी माने कफ सिरप निशा सेवन करके अत्यधिक परिमाण रे निशा शक्त होगी विभिन्न अपराध घटुले जहाँ को लेकिन दमन करने पुलिस अंटा भिड़ी बलांगीर एसपी नेतृत्व में गोटे टीम गठन कर दीर्घ गोटे मास परिश्रम करके सफलता पाई जो रैकेट टी धरी सिरप सीधा सड़क भाव कलिकता आसूला जमी औषध आसी से हिसाब से कोलकाता आसूला कटक कटक ठारे डिपो करा कटक रु बलांगीर एवं विभिन्न जिला को सप्लाई। अच्छा जोशना ये नकली कफ सिरप तेबे आर चाहिदा मार्केट रे ते निशाखोर को पाखरे काहे की अछि आ आर सप्लाई केमते होतला? देखो तो निशाखोर मानकर जेहेतु अधिक माने कम नाम रे से माने गोटे कफ सिरप जो एस्कप थाए अधिक निशा होता है जहाँ कि से मद दुकान मदर से परिमाण निशा पाई से अधिक पैसा देवा पड़ी था। और सबुठ बड़ जिन मौसुमी एमाने जो कफ सिरप थाए से गोटे टेबलेट थाए निशा टेबलेट जहाँ कि गोटे टंकार मिलता है ताकू मिसेकी से निशा अधिक होगापाई पी था। तो जिते से अति सहज भाव कम नाम रे कफ सिरप पाँच निशा मदठू अधिक से कफ सिरप को अधिक मात्रा रे किणी था। सबुठ बड़ जिनस जिते बड़े गवर्नमेंट गाइडलाइन रही बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कफ सिरप मिल पार ना से समय जो चोरा निशा बेपारी माने कफ सिरप को सहज भाव उपलब्ध करते बजार जहाँ फल कि आराम रे किणी पारिथांती समस्ते एवं जदि कहबा ए जो कफ सिरप नियतबे बजार सहज रे केमती उपलब्ध होई पारिबो निशाखोर व्यक्ति माने एहाकू ग्रहण करिवे तेबे यार किंगपिन को पुलिस धरिछि और तदंत आहुरी आगु को जारी रहिछि। धन्यवाद जोशना अधिक आलोचना पाई।